नमस्कार, आप देख रहे हैं आर भट्ट न्यूज। खबर कैमूर से है। कैमूर जिले के दुर्गावती रेलवे स्टेशन पर बरवाडीह बड़का काना पैसेंजर यानी बीडीएम पैसेंजर का इंजन सुबह 10 बजे डाउन लाइन से में बनारस से बरवाडीह जाने के क्रम में फेल हो गया, जिससे 2 घंटे से अधिक समय तक सवारी गाड़ी दुर्गावती रेलवे स्टेशन पर ही खड़ी रह गई। दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से दूसरा इंजन आया, तब जाकर परिचालन को 2 घंटे बाद सामान्य किया गया। यात्री बताते हैं कि वे वाराणसी से बरवाडीह जाने के लिए चले थे, लेकिन दुर्गावती में इंजन फेल हो गया, जिसके बाद पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से इंजन मंगाकर लगाया गया। आपको बता दें, काफ़ी परेशानी हो रही है। इंजन लगने के बाद भी सवारी गाड़ी का परिचालन शुरू न कर मालगाड़ियों को पार कराया जा रहा है, जिससे काफ़ी दिक्कत भी हो रही है। वहीं स्टेशन मास्टर आरपी सिंह ने कहा कि चालक द्वारा 10 बजे इंजन फेल होने का मेमो दिया गया था। दूसरा इंजन मंगाकर 2 घंटे बाद परिचालन शुरू कराया गया है। चालू हुआ है, उसका पैसेंजर का इंजन जो फेल हो गया था, तो आपका 10:25 में इन लोग ने मेमो दिया है कि इंजन मेरा फेल हो गया है। इसके बाद इंजन का व्यवस्था किया गया है। 11:14 में आपका इंजन आ गया है और इसके बाद प्रेशर रेडी हुआ है 12:18 में, और डिप्टी कंट्रोल का आदेशानुसार 12:21 में गाड़ी को चलाया गया। क्या नाम होगा सर? मेरा नाम है आरपी सिंह, स्टेशन मैनेजर। कितना देर से खराब ट्रेन? मैं बनारस से चला, ठीक है जी। यहाँ पे 10 बजे से ट्रेन खड़ा ऐसे खड़ा अभी तक खड़ा है। क्या कारण था? वो इंजन सीज हो गया, इंजन सीज हो, फिर दोबारा इंजन है, फिर भी नहीं चालू हो रहा है। फिर मालगाड़ी पर मालगाड़ी पास हो रहा है, बोले कि लाइन नहीं मिल रहा है। तभी मतलब रेलवे विभाग से क्या व्यवस्था की गई है? वो दूसरा इंजन आया है, इंजन लगा हुआ है, अब बोल रहे हैं कि कब चालू होगा, अब लाइन मिलने पर चालू होगा। कितना देर हो गया जो है यहाँ पे? मतलब इंजन लगना भी आधा घंटा से ज़्यादा हो गया सर। और किस जगह ट्रेन खराब हुआ? कौन सा स्टेशन? दुर्गावती स्टेशन पे। क्या नाम होगा आपको? मेरा नाम वीरेंद्र कुमार सिंह है। सासाराम जाना है, इसका इंजन फेल। तो कितने देर से इंजन फेल था यहाँ पे? बहुत 2-2.5 घंटा हो गया। तो इस समय कहाँ पे फेल हुआ है? किस जगह? दुर्गावती स्टेशन। तो यह काफ़ी यात्री यात्रा करने बड़ी परेशान हो रहा है। तो अभी मतलब क्या कार्रवाई की जा रही है आप लोग के लिए? अभी तो इंजन अभी जोड़ा जा रहा है, देखिए अब क्या होगा। क्या नाम होगा आपका? निरंजन पांडे।